जी, तो आज की जड़ी बूटियों से खांसी का इलाज होने लगा है, तो खांसी को कहेंगे बाय बाय। वीडियो का आगाज़ करते हैं अल्लाह के पाक नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम घर की चीज़ों से खांसी का इफेक्टेड सिरप बनाने लगे हैं। जी हाँ, सबसे पहले आपने ले लेना है सूखा धनिया। 1.5 टीस्पून सूखा धनिया ले लेना है। 2 चुटकी अजवाइन ले लेनी है। उसके बाद सौंफ ले लेनी है हमने, ये 2 चुटकी अजवाइन के हैं। तो उसके बाद 1.5 और हाफ आपने सौंफ ले लेने हैं। 2 दालचीनी के टुकड़े ले लेने हैं और 2 ही बड़ी इलायची ले लेनी है गरम मसाले वाली। जी हाँ, मैं हमेशा एक एक लेती हूँ क्योंकि मैं आधा कप बनाती हूँ, आज मैं ज़्यादा बना रही हूँ तो मैंने 2 दालचीनी के टुकड़े ले लिए हैं। अगर आप कम बनाना चाहते हैं तो आप 1 दालचीनी का टुकड़ा ले लीजिए 1 इंच का। 1 बड़ी इलायची ले लीजिए गरम मसाले वाली, और सौंफ भी आप हाफ 1.5 है तो 1 चम्मच ले लीजिए। अजवाइन भी आप 1 चुटकी छोटी सी ले लीजिए। तो इन सब चीज़ों को हाफ़ ले लीजिए तो हाफ़ बनेगा। मैं थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ तो इसीलिए मैंने 2 ले लिए हैं चम्मच। 1.5 टेबल स्पून ले लिया है। 2 चुटकियाँ मैंने अजवाइन की ले ली हैं। 2 मैंने ये दालचीनी के टुकड़े ले लिए हैं और 2 ही बड़ी इलायचियाँ ले ली हैं। जी हाँ, 2 ही मैंने बड़ी इलायचियाँ ले ली हैं। 2 बड़ी इलायचियाँ ले ली हैं मैंने, ये देखें। अब हम इनको मैं कट लगाऊंगी। कट लगा के इसमें से बीज निकाल लूँगी क्योंकि हमें पूरी नहीं चाहिए। जी हाँ, ये देखें, कट लगा के मैं इसके अंदर से इसके बीज निकाल लूँगी। ये देखिए, बड़े ही मज़े से आसानी से कट लग गया और बीज निकाल लिया है मैंने इसमें से। आपने सिर्फ हमें इसके दानेदार बीज चाहिए अंदर से, ये पूरी नहीं चाहिए, इसका कवर नहीं चाहिए हमें। ये देखें, ये बीज इसका निकल आया। दूसरे का भी हम इस तरह से करेंगे, उसके भी बीज निकाल लूँगी मैं। इसको भी मैं कट लगा लूँगी। ये ज़रा गीली है, टाइम ले रही है, वो ड्राई थी तो बहुत ही जल्दी निकल आए उसके बीज। इसके भी निकल ही आए, ये देखिए जी, इसके भी बीज निकल आए हैं कवर के अंदर से। ये देखिए, ये जुड़े हुए हैं, ये इसके बीज हैं। ये हमें चाहिए, 2 मोटी इलायचियों के बीज चाहिए हमें। ये हमने ले लिया और कवर हम निकाल लेंगे। इसको कवरों को वेस्ट मत कीजिएगा। पुलाव बनाइएगा, यखनी बनाइएगा, उसके अंदर यूज़ कर लीजिएगा इसको, ठीक है जी। उसके बाद हम पानी ले लेंगे। जी हाँ, ये सारी चीज़ें हमने ले ली हैं। अब हम पानी ले लेंगे 3 गिलास। वैसे मैं 2 गिलास में बनाती हूँ, इस दफ़ा मैं ज़्यादा बना रही हूँ तो 3 गिलास हम पानी ले लेंगे। 3 गिलास हमने पानी ले लिया, इसमें हम ये सारी चीज़ें डाल देंगे। डालने के बाद तेज़ चूल्हा करेंगे थोड़ा सा, पहले जब जोश आ जाएगा इसको, फिर बिल्कुल स्लो आँच में बनाना है हमने, बिल्कुल लाइट और स्लो आँच हो। सब्सक्राइब का बटन आपके सामने है, इसको प्रेस करना मत भूलिएगा। जब ये 1 कप रह जाएगा ना, फिर हमने इसको सुखाना है स्लो आंच पे पकते पकते। ये देखिए, हमारा 1 कप कहवा रह गया है, तो अब हम इसको छान लेंगे 1 कप में। अब मैं आपको आगे बताऊंगी हमने क्या करना है, तो सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। लाइक कीजिएगा, अच्छे से कमेंट्स कीजिएगा ताकि आपको और हमारा साथ यूँ ही जुड़ा रहे। जी हाँ, इसको हमने छान लिया। अब मैं आपको बताऊंगी आगे हमने क्या करना हुआ है। ये अब वेस्ट है क्योंकि हमने सारी इसकी ग़िज़ायत और जूस अर्क वगैरह ले लिया हुआ है। जी हाँ, इस कप में ले लिया हुआ है। अब हम एक खाली कप ले लेंगे और ये की ले लेंगे। इसको डायरेक्ट ऐसे बिल्कुल नहीं यूज़ करना, आपको बताऊंगी कैसे यूज़ करना है। जी हाँ, उसके बाद हम शहद ले लेंगे। अगर आपके पास घर का शहद है तो बहुत ही अच्छी बात है, घर का नहीं है तो आप भी मेरी तरह बाज़ार से शहद ले सकते हैं, अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। 1 चम्मच ले लेंगे हम 1 कप में। जब भी, ये बात हमेशा याद रखिएगा, जब भी आपने ये कहवा बनाना है तो गर्म ही यूज़ करना है। मतलब बना हुआ तो होगा, उसको गर्म करके यूँ। अब ये गर्म है तो मैं इसको 2 चम्मच ले लूँगी ये, और 1 चम्मच शहद का। तो इसको मिक्स करके इस तरह से यूज़ करना है, हमेशा गर्म कहवा करना है। अगर ठंडा भी हो जाए 1 हफ़्ते तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ठंड में तो आप 10 दिन यूज़ कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। विदाउट फ्रिज के, फ्रिज में भी पड़ा रख सकते हैं आप, फ्रिज के बगैर भी रख सकते हैं। अब मैं 1 चम्मच शहद ले लूँगी। शहद भी ठंड में देखे जमा हुआ है, आराम आराम से निकल रहा है। शहद में आप कभी भी चम्मच मत मारिएगा, शहद को जब भी निकालें इस तरह से निकालिएगा, वरना वो चीनी की तरह जम जाएगा आपका शहद। जी हाँ, ये देखिए कुछ ज़्यादा ही निकल आया हुआ जमा हुआ। अब मैं उस कहवे में मिक्स कर लूँगी और कहवा डालूँगी क्योंकि ये शहद बहुत ज़्यादा हो गया है। मैंने अपने लिए बनाया है, मुझे काफ़ी ज़्यादा खांसी हो रही थी तो बच्चों को भी हो रही थी। मैंने कहा चलो मैं उनके लिए होममेड सिरप बनाती हूँ घर में, जो आपके साथ भी शेयर किया ताकि आपको भी फ़ायदा हो इससे। बाज़ार के सिरप पी पी के तो हम थक ही जाते हैं, लेकिन हमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं मिलता। लेकिन इन देसी चीज़ों से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। ये बहुत पुरानी रेसिपी है। ये देखिए, अगर आप छोटे 6 माह के 1 साल के बच्चे को देना चाहते हैं तो 1 टीस्पून दीजिए, बिल्कुल इतना सा, और हाफ़ टीस्पून शहद का डालिए, मिक्स करके दीजिए ये दोनों चीज़ें। और जब भी देना है इसको गर्म ही देना है, ठंडा नहीं देना। और अगर 6 माह के बच्चे को देना चाहते हैं तो हाफ़ टीस्पून देना है आपने। साल के बच्चे को 1 टीस्पून, 6 माह के बच्चे को हाफ़ टीस्पून। तो छोटे थोड़ा सा शहद डाल के मिक्स करके उसको गरम गरम दे देना है 2 टाइम, सुबह और शाम, रात को।
सोने से पहले। उसके बाद पानी वगैरह कुछ नहीं देना। और बड़े तो जनाब 3 दफ़ा भी दिन में पी सकते हैं, 2 बड़े चम्मच भर भर के बड़े पी सकते हैं शहद मिक्स करके। बड़े भी यूज़ करें तो भी गर्म करके, अवन में गर्म कर लीजिए, चूल्हे पे कहवे को गर्म कर लीजिए, किसी भी तरह कर लीजिए, गर्म करके फिर ही पीना है इसको, ठंडा बिल्कुल नहीं पीना। अब मैं इसमें ज़्यादा डाल लूँगी क्योंकि मैंने शहद ज़्यादा डाल दिया था। तो मैं और मेरा बेटा पी सकते हैं आसानी से। इसको मैं अब मिक्स करूँगी शहद को, और इसको ये मज़ेदार आपका सिरप रेडी हो गया। आपकी सारी सर्दियाँ सुकून से गुजर जाएंगी। अगर ये ख़त्म हो जाए तो आप इसको दोबारा भी बना सकते हैं। जी हाँ, आप इसको दोबारा भी बना सकते हैं। अब ये हमारा मज़ेदार है, इसको एंजॉय कीजिए, पीजिए। आप याद रखिएगा इसके बाद पानी नहीं पीते, पानी से पहले पी लीजिएगा, या पानी को पहले पी लीजिएगा। जी हाँ, सिरप को बाद में पीजिएगा आप। तो उम्मीद करती हूँ ये वाली रेसिपी भी आपको, मेरी रेमेडी बहुत अच्छी लगी होगी, क्योंकि आपके फ़ायदे की है। सामने खूबसूरत सब्सक्राइब का बटन आ रहा है, इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कीजिए, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको मिलती रहे। हमारा और आपका साथ यूँ ही जुड़ा रहे। जी हाँ, इसके साथ इजाज़त चाहती हूँ कि जी अल्लाह हाफिज़।